केवल आपको इसे 2 बार पीना है, आपके सर्दी खांसी जुकाम जड़ से खत्म हो जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल घरेलू इलाज में। दोस्तों मैं हूं राकेश जायसवाल और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सर्दी खांसी जुकाम दूर करने वाला घरेलू उपाय बताऊंगा। देखिए दोस्तों, छोटे मोटे समस्या को लेकर के हम डॉक्टर के पास तो नहीं जा सकते। इस सिचुएशन में हमारे घर पर रहने वाले यानी कि हमारे रसोई में घर पर रहने वाले जो वनस्पति होती हैं यानी कि दोस्तों जो मसाले होती हैं वो हमारे लिए काफी फायदेमंद होती हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सर्दी खांसी जुकाम दूर करने वाला एक घरेलू उपाय बना करके दिखाऊंगा। आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं, जो ये चीज देख रहे हैं ना, ये दोस्तों आपके सर्दी खांसी जुकाम को केवल 2 बार पीने से दूर कर देंगे। तो दोस्तों इस नुस्खे को आपको किस तरह से तैयार करनी है आइए जानते हैं। दोस्तों नुस्खे बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू वाला बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि जब भी मैंने वीडियो डालूं इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आयुर्वेद की जानकारी की वीडियो आप सबसे पहले देख सके। तो दोस्तों सर्दी खांसी जुकाम दूर करने के लिए जो घरेलू नुस्खे तैयार करूंगा, उस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको इस साइज का केटली रखना है। दोस्तों आपको कुछ इस साइज का चाय बनाने वाला केटली रखना है। इसमें आपको 1 गिलास पानी डाल देनी है ना, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। इसमें मैंने पहले से 1 गिलास पानी डाल के रखा हूं। इसके बाद दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए अब हमें सबसे पहले जो चीज की जरूरत पड़ेगी दोस्तों वह है आपको कुछ इतनी मात्रा में लेनी है गुड़। जी हाँ दोस्तों, जो आप मेरे हाथ में रखे जो चीज देख सकते हैं ये गुड़ है। तो गुड़ कम से कम आपको 1.5 चम्मच की मात्रा में लेना है। तो इसमें मैं कुछ इस तरह से इसमें गुड़ मिला देता हूं। इसके बाद दोस्तों इस नुस्खे में हम दूसरे चीज लेने जा रहे हैं दोस्तों, वह है तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते आपको 15 से 20 ले लेनी, छोटी छोटी आप तुलसी के पत्ते ले लीजिए और इसमें आपको तुलसी के पत्ते कुछ इस तरह से इसमें डाल देनी है। इसके बाद दोस्तों इसमें अब हम तीसरा और अंतिम चीज का प्रयोग करने जा रहे हैं दोस्तों, वह है अजवाइन। अजवाइन दोस्तों हमारे गले के बलगम को भी ठीक करने का काम करता है। अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही, सांस लेते समय अगर आपको दर्द हो रहा है तो सांस लेते समय जो दिक्कत आ रही वो भी ये ठीक हो जाएंगे। ये हमारे गले के बैक्टीरिया को ठीक करने का काम करेंगे। तो दोस्तों आपको इसमें करीबन लेना है अजवाइन 1.5 चम्मच की मात्रा में, कुछ आप इस तरह से देख सकते हैं। तो कम से कम आप इसमें जो है 1.5 चम्मच की लगभग मात्रा में अजवाइन ले ही लीजिए। तो इस तरह से आपको इसमें अजवाइन ले लेनी है। इसके बाद दोस्तों इसे अब हमें गैस में कम से कम 15 मिनट तक इसे पकानी है। दोस्तों इसे हम गैस में मध्यम धीमी आंच में 15 मिनट तक उबालेंगे। 15 मिनट तक उबालने के बाद यह रेमेडी कुछ इस तरह से बन करके तैयार हो जाएंगे। अब दोस्तों इसे आपको एक सिंपल सी गिलास लेनी है, यानी कि आपको एक गिलास ले लेनी है और आपको एक चाय छानने वाला छाननी ले लेनी है। फिर आपको कुछ इस तरह से आपको इसे छान लेनी है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे अनुस्खे कुछ इस तरह से बन करके तैयार है। अब इसका प्रयोग विधि आपको किस तरह से करना है जान लीजिए। दोस्तों आपको इसे चाहे दिन में हो चाहे रात में हो 2 टाइम आपको पीने हैं, या 1 टाइम आप सुबह पी लीजिए, 1 टाइम आपको रात में पीनी है। तो दिन में आप इसे 2 बार पीनी है और यह उपाय आपको लगातार 3 दिनों तक करनी है। दोस्तों 3 दिनों के भीतर में आपको गारंटी के साथ कहता हूं, दावा के साथ कहता हूं, आपकी कैसा भी सर्दी खांसी जुकाम हो 3 दिनों के भीतर में जड़ से खत्म हो जाएंगे। वैसे 3 दिनों की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, मुश्किल से एक ही दिन में अगर अभी सर्दी खांसी 2-3 दिन हुआ तो ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थे छोटी सी जानकारी जो कि आप लोगों के साथ में शेयर की। वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।